हेलो सिक्स क्लास। आज हम आपकी इंग्लिश की बुक में से एक स्टोरी करने जा रहे हैं, द पीकॉक एंड द क्रो। सो लेट्स रीड। वंस देयर लिव्ड अ क्रो, ही डिड नॉट लाइक हिज ब्लैक फेदर्स। एक कौवा था, एक बार की बात है, कौवा था जिसको अपने काले पंख अच्छे नहीं लगते थे। ही वॉन्टेड टू बी लाइक अ पीकॉक बिकॉज द कलरफुल फेदर्स ऑफ द पीकॉक लुक्ड वेरी ब्यूटिफुल। वो मोर बनना चाहता था क्योंकि मोर के पंख बहुत कलरफुल होते हैं, रंग बिरंगे होते हैं, सुंदर लगता था। तो वो ही वुड से टू अदर क्रोज, वो दूसरे कौवों को बोलता, यू लुक सो डल एंड प्लेन, लुक हाउ ब्यूटिफुल द पीकॉक्स आर, आई विश आई वर अ पीकॉक। तुम लोग कितने कौवे कितने सादे और प्लेन और बोरिंग लगते हो। देखो उन मोरों को, काश मैं भी मोर होता, इतना रंग बिरंगा। One day, while perching on a tree, एक बार वो पेड़ पर बैठा था। The crow saw many peacock feathers on the ground. उसने पेड़ पे बैठे देखा कि बहुत सारे मोर के पंख ग्राउंड पे देखे उसने। The feathers looked very beautiful. पंख बहुत सुंदर होते हैं मोर के, तो है ना, रंग बिरंगे होते हैं। Seeing those peacock feathers, he got an idea. He collected all the feathers and stuck them into his wings and tail. उसने अपने पंख के ऊपर, जो विंग होता है वो बोनी पार्ट होता है और फेदर्स होते हैं जो सॉफ्ट पार्ट, तो विंग के ऊपर और टेल के ऊपर उसने वो स्टिक चिपका लिए। ही ऑल्सो पुट फ्यू ऑन हिज हेड टू लुक लाइक अ पीकॉक, और एक कलगी की तरह बना लिए, है ना, और थोड़े से इधर भी लगा दिए। ही फ्लू टू द रिवर टू सी हिज रिफ्लेक्शन, और वो अपने आप को देखने के लिए, रिफ्लेक्शन अपने उसको अक्स को देखने के लिए वो नदी पे गया। वाओ, नाउ आई लुक सो ब्यूटिफुल एज अ पीकॉक। अरे मैं तो अब मोर की तरह सुंदर लगता हूँ। ही सेड हैप्पीली, उसने खुशी से बोला। ही फेल्ट सो प्राउड दैट ही स्टार्टेड इग्नोरिंग हिज फ्रेंड्स। वो इतना अभिमान में भर गया कि उसने अपने फ्रेंड्स को इग्नोर करना शुरू कर दिया। ही टोल्ड देम, लुक एट माई फेदर्स, आई डोंट बिलोंग टू यू एनी मोर, सो स्टे अवे फ्रॉम मी। देखो मेरे पंख कितने सुंदर हैं, मैं तुम्हें बिलोंग नहीं करता, मैं तुम्हारा दोस्त नहीं हूँ, मेरे से दूर रहो। नाउ आई एम एज ब्यूटिफुल एज पीकॉक, अब तो मैं मोर की तरह सुंदर बन गया हूँ। ही सेड टू हिमसेल्फ। ही थॉट दैट नाउ ही शुड लिव अमंग द पीकॉक्स। अब उसने सोचा, मैं तो मोर की तरह बन गया हूँ, तो मैं मोरों के पास जाता हूँ, तो मैं उनके साथ ही रहूँगा। सो ही वेंट टू जॉइन द प्राइड ऑफ पीकॉक्स। प्राइड ऑफ पीकॉक्स मीन्स ग्रुप ऑफ पीकॉक्स। तो वो उस ग्रुप में गया, बट पीकॉक्स लाफ्ड एट हिम, पर मोर उस पर हंसे। They did not accept him. उन्होंने उसको अपनाया नहीं। The peacocks knew that he was not among them. He was a crow. क्योंकि मोर जानते थे कि वो मोर नहीं है, वो तो एक कौवा है। Peacock feathers will not make you a peacock, they said to him. मोरों ने कहा, मोर के पंख तुम्हें मोर नहीं बना देंगे। Sad and feeling insulted, he thought that his crow friends would be happy to see his new feathers. तो दोबारा वो अपने कौवे दोस्तों में आ गया और उसने सोचा कि वो बड़े खुश होंगे मेरे को देख के। He returned to his fellow crows. वो अपने उनमें वापस आया। None of his fellow crows accepted him. एक भी कौवे ने उसको एक्सेप्ट नहीं किया, एक भी ने। They did not want him back. उसको चाहते नहीं थे वो वापस आए, because he had insulted them earlier. क्योंकि उन्होंने उसकी बेइज्जती की थी। They also started laughing at him. उन्होंने भी उस पर हंसना शुरू, पहले पीकॉक हंसे, अब क्रोज भी हंसने लग गए। They looked at his feathers and laughed at his face. उसने उसके पंखों को देखा, वो जो झूठे झूठे चिपकाए हुए थे, और उसके फेस को देख के हंसने लग गए। Then an old wise crow came and told him. फिर एक बुद्धिमान कौवा आया और उसने कहा, We should accept ourselves the way we are. हमें वैसे ही अपने आप को एक्सेप्ट करना चाहिए, प्रमाण कर लेना चाहिए, अपने आप को मान लेना चाहिए जैसे हम हैं। डोंट ट्राई टू कॉपी अदर्स ब्लाइंडली। दूसरे को एक तरह से इमिटेट, कॉपी नहीं करना चाहिए, हमें उनको ब्लाइंडली, अंधेपन में ऐसे ही दूसरे के पीछे नहीं लग जाना चाहिए। पीकॉक फेदर्स आर गुड फॉर पीकॉक्स ओनली, फॉर द क्रोज द पीकॉक फेदर्स आर हैवी। मोर के पंख मोरों के लिए अच्छे हैं, क्योंकि मोर की बॉडी बड़ी होती है ना, तो मोर के पंख मोरों के लिए अच्छे हैं। एक कौवा अगर ये बड़े पंख लगाएगा और तो भारी हो जाएगा। He will not be able to fly properly with these stuck on your body. अरे तूने जो लगाए हैं ना ये पंख, वो बूढ़े
और बुद्धिमान क्रो ने बोला, ये जो तूने पंख इतनी भारी लगाए हैं, इससे तू अच्छे से उड़ नहीं पाएगा। आई होप यू हैव लर्नड योर लेसन। मैं आशा करता हूँ कि तूने ये सबक ले लिया है। द क्रो रियलाइज्ड हिज मिस्टेक। कौवे को अपनी गलती का भान हुआ, उसने ये मान लिया, अपने गलती का अनुभव किया। दो ही थॉट ही वॉज लुकिंग हैंडसम। चाहे उसे लग रहा था मैं बड़ा सुंदर हूँ। ही फाउंड इट डिफिकल्ट टू फ्लाई प्रॉपरली। लेकिन उसे उड़ने के लिए बहुत डिफिकल्टी आई, बहुत मुश्किल हुई। He tore off the entire peacock feathers that were stuck to his feathers. उसने अपने feathers के ऊपर जो दूसरे झूठे feathers लगाए हुए थे ना मोर के, उसने सारे tore off कर दिए, टीयर कर दिए, फाड़ दिए। He accepted his plain self. उसने अपने आप को authentically, अपने आप को जितना वो जैसे था वैसे अपने आप को accept किया। Then he went to his friends and apologized for insulting them. फिर वो अपने दोस्तों के पास गया और उनसे माफ़ी मांगी कि मैंने आपकी इंसल्ट की थी। They accepted him and became friends again. उन्होंने भी उसको एक्सेप्ट कर लिया, मान लिया और वो दोबारा दोस्त बन गए। The crow was finally happy. और कौवा खुश हो गया। तो इससे क्या सीख मिलती है कि हम जैसे हैं वैसे एक्सेप्ट करना चाहिए, और अगर हमने इम्प्रूवमेंट भी करनी है तो अंदर से करनी है, झूठी झूठी चीज़ों को चिपका के नहीं। तो वॉट एवर दिस स्टोरी हैज़ गिवन यू अ लेसन, वी शुड ऑल्सो एक्सेप्ट दिस, कि हमको जैसे हम हैं वैसे ही अपने आप को एक्सेप्ट करना है और अपनी इम्प्रूवमेंट बाहर की चीज़ें लगाकर नहीं करनी। थैंक यू एंड हैव अ नाइस डे।